खांसी क्या है? खांसी एक्चुअली एक छोटा सा ड्रामा होता है बॉडी की तरफ से। जब कोई धूल, ठंडी हवा या वायरस तुम्हारे गले में चुभता है, बॉडी तुरंत बोलती है बॉस इसे निकालना पड़ेगा। फिर दिमाग एक फास्ट कमांड भेजता है, तुम एक गहरी सांस लेते हो और बूम, एक जोर की खांसी आती है तुम्हें। इस एक खांसी में तुम्हारे लंग्स हवा को इतनी स्पीड से बाहर फेंकते हैं कि जो चीज तुम्हें इरिटेट कर रही होती है वो सीधा क्लीन हो जाती है। हाँ, खांसी परेशान करती है पर काम एकदम हीरो जैसा करती है। सांस का रास्ता बिल्कुल साफ।